हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। किमिया सारे, उम्मीद करते सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। तो आज का दिन बहुत ख़ास है क्योंकि हम निकल रहे हैं कश्मीर के सफ़र पर। दिल बहुत एक्साइटेड है, बैग्स रेडी है और एनर्जी फुल। आज हम आपको दिखाएंगे कश्मीर की खूबसूरती, उसके पहाड़, नदियाँ और वो ठंडक जो दिल को सुकून देती है। चलें फिर सफ़र का आगाज़ करते हैं। रास्ते में नज़ारे ही नज़ारे हैं, हर तरफ ग्रीनरी, पहाड़ी रास्ते और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। यहाँ का हर मोड़ एक नई कहानी सुनाता है। कैमरा पकड़ना मुश्किल हो जाता है क्योंकि हर एंगल जो है वो पिक्चर के लिए परफेक्ट है। जैसे ही हम कश्मीर पहुँचे, दिल कह रहा था कि ये जन्नत ज़मीन पर ही है। ठंडी ठंडी हवा, नदियों का शोर, ब्यूटीफुल स्काई और ये ग्रीनरी, ऐसे लग रहा था जैसे हम जन्नत में आ गए हैं। ये मंज़र लफ्ज़ों में बयान करना मुश्किल है। जहाँ तक नज़र जाती है बस सब्ज़ और शाहवार, ये मंज़र दिल को सुकून देता है। लगता है जैसे ज़मीन पर सब्ज़ रंग की चादर बिछाई हुई है। पहाड़ों के नीचे कॉटेज भी थे और ये देखे बहती आबशारें, कितनी हसीन लग रही है ये मंज़र आंखों को इस कदर सुकून और ठंडक पहुंचा रहा था कि दिल कर रहा था बस यही रह जाए। दुनिया का सबसे बड़ा तोहफा खुदा ने हमें नेचर की सूरत में दिया है। ये पहाड़, दरिया और झरने हमें ये एहसास दिलाते हैं कि ज़िंदगी कितनी रंगीन और ख़ूबसूरत है। ज़रा सोचिए, जब हरियाली से भरपूर खेतों में चलने का मौका मिले, जब पेड़ों के नीचे बैठकर ठंडी हवा का एहसास हो, तो दिल अपने आप ही शुक्र अदा करता है। नेचर हमें ये सीख देती है कि ज़िंदगी का सुकून पैसों से नहीं बल्कि छोटे छोटे और सिंपल लम्हात में है। इसलिए कहते हैं कि जहाँ हरियाली होती है वहाँ ज़िंदगी होती है, और ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम नेचर को प्रोटेक्ट करें ताकि ये खूबसूरती अगली नस्लों तक बरकरार रहे। नेचर एक ऐसा कैनवस है जहाँ हर रंग अपनी कहानी बयान करता है। सूरज की रोशनी जब पेड़ों के पत्तों से गुजरकर ज़मीन पर गिरती है तो ऐसा लगता है कि जैसे ज़मीन पर सोना बिखर गया हो। पहाड़ों की खामोशी, जंगल की गहराई और सितारों भरी रात हमें ये सिखाती है कि ज़िंदगी का असल सुकून जो है वो शहरों के शोर में नहीं है बल्कि नेचर में छुपा हुआ है। नेचर इंसान को सब्र, शुक्र और खामोशी की ज़ुबान समझाता है। एक पेड़ जो है वो हमें ये सीख देता है कि हम खामोश रहकर भी दूसरों को फ़ायदा दे सकते हैं, और दरिया हमें ये सबक देता है कि रुकना ज़िंदगी नहीं है बल्कि बहते रहना असल ज़िंदगी है। जब हम अपनी रूह को थकन और टेंशन से आज़ाद कराना चाहते हैं तो वो सुकून जो है वो हमें एक ही जगह मिलता है, और वो है नेचर के पास। यहाँ वक्त रुकता हुआ लगता है और हर लम्हा जो है वो खुदा की कुदरत याद दिलाता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको व्लॉग पसंद आया होगा, तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। हंसते रहो, वसते रहो, ते टसते रहो। बाय बाय।